परस्ती या हकीकत। चौक के पीर भोले शाह कब्रिस्तान में कब्र से थरथराहट की आवाजें आने की इत्तलात मिली हैं। डॉक्टर्स के मुताबिक 25 जुलाई को अपने खालिक हकीकी से जा मिलने वाला शहरी क्या 2 हफ्तों बाद जिंदा हो गया। गुज़िश्ता रोज इसके वर्सा कब्र पर आए तो उन्होंने कब्र के अंदर से थरथराहट की आवाजें सुनी तो मोहल्लेदारों को इकट्ठा कर लिया। वर्सा ने कहा कि कब्र पर हाथ या कान रखें तो वाज़े तौर पर कब्र के अंदर से थरथराहट की आवाज महसूस की जा सकती है। वाकया की खबर जंगल की आग की तरह फैल जाने पर पुरइसरार आवाजों का सुराग लगाने के लिए पीरों, फकीरों और शहरियों ने कब्रिस्तान में डेरे डाल लिए और हालात बारे मुतलका थाने पुलिस को भी आगाही दी गई तो मुबैना तौर पर पुलिस और मुअज़्ज़िज़ीन इलाका मरहूम की कब्र कुशाई में रुकावट बन गए। SHO थाना चौक ने वर्सा को कब्र कुशाई करने से रोक दिया और कहा पहले मजिस्ट्रेट से इसकी इजाजत ली जाए। मुझे सेठ के ऊपर जाओ, जहाँ से लेके आए तो साहब को मुझे सेठ को इलाका में जैसे जाओ। कौन है बंदा, कौन करता है, कौन है? ऐसा मुमकिन नहीं बंदा 2 हफ्ते तक कब्र में जिंदा रहे, क्योंकि इंसान ऑक्सीजन के बगैर इतनी देर जिंदा नहीं रह सकता। कई दिन गुजरने पर भी यानी शाहिदीन ने बताया कि करीबी इलाके में खौफ व हिरास की फिजा बरकरार रहने की वजह से मुख्तलिफ किस्म की कयास आराइयां की जा रही हैं, मगर हतमी नतीजा ताहाल अखज नहीं हो सका। मुंडा अपना काम करता रहा बजाते, मैं खुद ये रल के काम करते ठेकेदारी फरिया का काम करते रहा कितनी देर इनू दिल का जो रहना है कहना मेरी धड़कन जिवें मतलब गर्मी ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੰਦੇ ਬਦਲਣੀ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਸੀ। ਇਹ ਉਹਨੂੰ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਸੀ ਉਵੇਂ ਤਾਂ ਠੇਕੇਦਾਰ ਨੇ ਫੜਿਆ, ਠੇਕੇਦਾਰ ਨੇ ਮੁਰਦਾ ਮਗਰ ਪਾਇਆ, ਉਹ ਲੈ ਕੇ ਡਾਕਟਰਾਂ ਕੋਲ ਉੱਥੇ ਲੈ ਕੇ ਵੱਡੇ ਬਾਜ਼ਾਰ ਲਿਆ ਦਾ ਉੱਥੇ ਕੋਈ ਟੀਕਾ ਜਿਹਾ ਉਹ ਲੱਗਿਆ ਦਾ ਉੱਥੇ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਜੀ ਬਸ ਉੱਥੇ ਉਹ ਆਪਣਾ ਦਾ ਆਂਦਾ ਮੇਰੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੋਣ ਲੱਗ ਕੋਨਾ ਕੋ ਜਵਾਬ ਦਿੱਤਾ ਜਾਓ ਕਰੀ ਘਰ ਪਤਾ ਚੱਲਾ ਘਰ ਲੈ ਕੇ ਜਨਾਬ ਜਾਈ ਫਿਰ ਨਾ ਪਤਾ ਜਨਾਬ ਜਾਈ ਫਿਰ ਨਹੀਂ ਕਦੀ ਕਿੱਥੇ ਬਸ ਉਸ ਬਾਅਦ ਪਤਾ ਲੱਗਾ जी मार गया। माँ रो रो कर दुहाई दे रही है कि मेरा बेटा जिंदा है, इसे बाहर निकालो, कोई तो इंसाफ दो। लापियां ने कर रात आखन लगे कबर पट्टो मेरा बेटा जींदा, कोई मेरी फरजाद बेवा औरत था, कोई फरजाद नहीं मेरी सुन रहा। तो लिहाजा मेहरबानी मैनू कोई मदद दी जाए तो मेरा पुत्र दे मैनू कबर तो काट दो। क्या इस माँ को इंसाफ मिल सकेगा या नहीं? अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं तो ज्यादा से ज्यादा शेयर करें ताकि आला हुकाम जल्द अज जल्द नोटिस लेकर कब्र कुशाई करें। अगर नौजवान वाकई जिंदा है तो इसे रेस्क्यू किया जाए और माँ को इसके लाल से मिला दिया जाए, वगरना ये कियास आराइयां खत्म की जाएं।